किसको कह रहे हैं? राम जी को। पहले तो वो अपना डीएनए टेस्ट कराएं कि वो स्वयं जो है क्या है। जब वो तय हो जाएगा तब आगे की बात हो जाएगी। आदिकाल से थोड़ी है, अभी से चला आ रहा है। रामायण का तो सीरियल बहुत पहले से चला आ रहा है। जब वो यही नहीं मान रहे तो इसका मतलब हिंदू है ही नहीं। सीधी बात, उनको राम के बारे में पता ही नहीं। तो चीजें वहाँ के लोगों का, जनता की जो समस्याएं वो रह जाएंगी। विधानसभा इसीलिए आता कि आप उस पर चर्चा करेंगे तो सरकार उसकी आपकी बातें सुनेगी। नहीं, भारतीय जनता पार्टी जो है ब्राह्मणों की पार्टी नहीं, सबकी पार्टी है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास पे चल रही है। बाकी विपक्ष के विधायकों का क्या है? सदन में तो बैठना नहीं है, कहीं उस मंदिर पे बैठना, कहीं उस गेट पे बैठना है, कहीं इस गेट पे बैठना है। एक विरोध जताना है, जनता को दिखाना है कि तुम्हारी हम लड़ाई लड़ रहे हैं। नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं फर्क इंडिया। धूल चेहरे पर थी, साफ आईना करता रहा, ये बोल है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। जी हाँ, इस समय में यूपी के विधानसभा में शीतकालीन सत्र चल रहा है, जहां पे अनुपूरक बजट को लेकर दोनों सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच में चर्चा चल रही है। लेकिन अभी इस समय में यूपी की सत्ता में, यूपी की राजनीति में उबाल है। जी हाँ, कप सिर्फ मामले को लेकर लगातार जो विपक्षी नेता हैं वो सत्ता पक्ष पे हमलावर हैं। एक ही सवाल कर रहे हैं विपक्ष के नेता कि आखिरकार इतना बड़ा सिंडिकेट मामला सरकार के पैरों तले कैसे चलता रहा और सरकार को खबर तक नहीं थी। चलिए आइए जनता से जानते हैं कि उनका क्या कहना है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि कप सिर्फ मामले में जो भी आरोपी हैं वो कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं। देखिए, जिस भी व्यक्ति ने कप सिरप वाले मामले में कांड किया है बहुत बड़ा अपराधी है। छोटे छोटे नौनिहाल बच्चों के भविष्य के साथ उसने खिलवाड़ किया है। चाहे समाजवादी पार्टी का हो या बीजेपी का हो या किसी भी दल का हो, वो समाज का हितैषी नहीं हो सकता है। और ऐसे लोगों के साथ सरकार को चाहिए कि कठोर से कठोर कार्रवाई करे, जिस भी दल का हो। मैं किसी दल की विरोध नहीं करना चाहता हूं। ये लोग समाज से ऐसे व्यक्तियों का तिरस्कार करना चाहिए। टीएमसी के नेता हैं, टीएमसी के एक नेता है, उनका कहना है कि जो भगवान राम थे वो हिंदू नहीं थे, वो मुस्लिम थे। अगर वो हिंदू है तो हिंदू जो भी हैं लोग वो प्रूफ लाकर दिखाएं। किसको कह रहे हैं? राम जी को। पहले तो वो अपना डीएनए टेस्ट कराएं कि वो स्वयं जो है क्या है। जब वो तय हो जाएगा तब आगे की बात हो जाएगी। आदिकाल से थोड़ी है, अभी से चला आ रहा है। रामायण का तो सीरियल बहुत पहले से चला आ रहा है। जब वो यही नहीं मान रहे तो इसका मतलब हिंदू है ही नहीं। सीधी बात, उनको राम के बारे में पता ही नहीं है। क्या लग रहा है कि ये जो भगवान राम का मुद्दा लाया गया है, टीएमसी ने लाया है, वो सिर्फ और सिर्फ जो आने वाला इलेक्शन है उसको भेदने के लिए मुस्लिम वोटरों को? देखिए, राम जी का कोई मुद्दा ही नहीं है, वो तो भगवान है। रही बात उनकी अयोध्या भी बन गई है, तो जब कुछ है ही नहीं तो जबरदस्ती ला रहे, कोई उसका लेना देना नहीं। वो केवल अपनी राजनीति जबरदस्ती ला रहे, उसका कोई मतलब नहीं है, बेबुनियाद ही है, कोई मतलब ही नहीं उसका। क्या कहना चाहेंगे जिस तरीके से कप सिर्फ मामले में बहुत बड़े बड़े नाम आए हैं, जैसे धनंजय सिंह हो गया, ऐसे बड़े बड़े नेताओं का नाम आया है, क्या कहना चाहेंगे? वो तो सफाई दे रहे हैं कि हमारा इसमें कोई हाथ नहीं है। तो धनंजय सिंह को किसी ने प्रमाणित किया है क्या कि इसमें इनका हाथ है? किसी ने नहीं प्रमाणित किया। अब मान लीजिए सपा जो है अगर आरोप लगा रही है कि धनंजय सिंह या फलाने सिंह, तो उनके आरोप लगाने से नहीं हो जाएगा, उसकी निष्पक्ष जांच होगी। भारतीय जनता पार्टी उसकी जांच करा रही है, तो जांच होने के बाद ही पता चलेगा कौन क्या अपराधी था। जिसने ये अपराध किया है बहुत जो है मतलब तगड़ा अपराधी है, इसको फांसी जैसी सजा होनी चाहिए। और गवर्नमेंट को चाहिए कि तुरंत इसकी जो है जल्द से जल्द मतलब तलाश करके, जांच ही न चलती रहे, जल्द जो है इसकी तलाश करके जो है अपराधी को सजा दिया जाए। यूपी विधानसभा में जो शीतकालीन सत्र स्टार्ट हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ 4 दिनों की कार्रवाई है, जिस पर विपक्ष लगातार नाराजगी जता रहा है कि आखिरकार इतना कम समय क्यों लिया गया है। क्या सरकार अपने सवालों जवाबों से बचना चाह रही है, इसलिए इतना कम समय ली है? नहीं, किस चीज के लिए बात कर रहे हैं हम समझ नहीं पा रहे हैं। शीतकालीन सत्र इस 4 दिन का सिर्फ रखा गया है। 19 तारीख से स्टार्ट होगा, 24 तारीख को खत्म हो जाएगा। सैटरडे संडे छुट्टी पड़ रही है, कम समय की वजह से जो विपक्ष कह रही है कि हमें चर्चा बहस करने के लिए समय नहीं मिल पाएगा। नहीं, किस चीज पे बहस करना चाहती है विपक्ष? 2 दिन काफी होते हैं, अगर काम करने वाला हो तो 2 दिन में ही कर सकता है। अब ये तो सिर्फ उनका काम है कि आरोप लगाना, अब वो अपना कर रहे हैं काम। 4 दिन मैडम, 4 दिन तो बहुत कम है।
चर्चा करने के लिए। तो 4 दिन इसलिए दिया गया है कि वो अपनी बात करेंगे, जो उनका मुद्दा है वो रखेंगे, जो विपक्ष का मुद्दा है उसको तो लेना नहीं है, सिर्फ अपनी मुद्दा को बताना है, फटाफट करके चल देना है। तो इसलिए 4 दिन रखा गया है। इसके आगे क्या करना है? इसके आगे वो कुछ करना नहीं है, बस बताएंगे ये मुद्दा है, इसके ऊपर नहीं हुआ, कोई फाड़ के फेंक दिया, कुछ कर दिया, हल्ला करके चल गया, अपना पास हुआ। क्योंकि मेजोरिटी तो उनकी है ना, मेजोरिटी उनकी है, तो उनको जो करना है वही करेंगे ना। क्या कहना चाहेंगे? टीएमसी के नेता ने जिस तरीके से भगवान राम को कहा है कि ये हिंदू नहीं थे, मुस्लिम थे, अगर हिंदू है तो प्रूफ लाकर दिखाएं लोग, तो क्या कहना चाहेंगे? अब तो परशुराम को भी लकड़ियारा कह दिया जा रहा है, तो उन्होंने कह दिया तो कौन सा गलत है? तो ब्राह्मण, जब मोहन भागवत खुद लकड़ियारा कह दे रहे हैं परशुराम को, तो वो तो दूसरे वो तो कहेंगे ही कहेंगे। तो ब्राह्मण तो किसी को कुछ भी कहा जा सकता है ना, ब्राह्मण को तो सब लोग ढोल बजा के पीट रहे हैं और कुछ नहीं है ना। वो तो लकड़ियारा कोई कह दे रहा है, कोई कुछ भी कह दे रहा है, जिसका मर्जी आ रहा है वो कह दे रहा है। स्वतंत्र देश है और इस देश में जो भी है ना, सब स्वतंत्र है कहने के लिए। तो मैडम इसके लिए कुछ नहीं कहा जा सकता है, चाहे 4 दिन का शीतकालीन चले, अच्छा 1 महीने का चले, काम तो वही होना है जो बीजेपी चाह रही है, इसके आगे कुछ काम नहीं। क्या कहना चाहेंगे? शीतकालीन सत्र में सिर्फ 4 दिन का समय लिया गया, जिस पर विपक्ष लगातार नाराजगी जता रहा है कि आखिरकार इतना कम समय क्यों लिया गया? विपक्ष अगर आ रहा है, 4 दिन का अगर समय मिला है, तो कम से कम वहाँ के विधानसभा का जो समस्या है वो विधायक अपना स्वतः उठाएं। किसी का एक चीज को लेकर अगर कोडिन है तो कोडिन इलीगल टेंडरिंग है, उस पे लेकर आप पूरा बहस करेंगे विधानसभा का वर्कआउट करेंगे। लोकसभा में यही लोग किए, तो चीजें वहाँ के लोगों का, जनता की जो समस्याएं वो रह जाएंगी। विधानसभा इसीलिए आता कि आप उस पर चर्चा करेंगे तो सरकार उसकी आपकी बातें सुनेंगी। एक चीज को लेकर आप वर्कआउट करेंगे, एक चीज को लेकर आप बाहर होंगे, तो तमाम समस्याएं वहाँ की जस की तस बैठी रह जाएंगी, उस समस्या का निदान नहीं होने वाला। तो विधायकों को कम से कम ये समझना चाहिए कि जिस प्रतिनिधित्व से, जिस जनता से हम चुन के आए हैं, वहाँ की समस्याओं कम से कम विधानसभा में बोलना तो चाहिए कम से कम। नहीं, भारतीय जनता पार्टी जो है ब्राह्मणों की पार्टी नहीं, सबकी पार्टी है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास पे चल रही है। दूसरी बात रही है, जहाँ तक आपने जो मेन सवाल था वो आप बताइए, फिर आपको उत्तर देते हैं। ये कह रहे हैं कि जो विपक्ष लगातार विरोध कर रहा है कि आखिरकार 4 दिन का समय क्यों लिया गया है शीतकालीन सत्र के लिए, हमें इस चर्चा के लिए समय नहीं मिलेगा। देखिए, ये काम जो है कोई रोने का नहीं है। ये यूपी की राज्यपाल हैं माननीय आनंदीबेन जी, और राज्यपाल जो होता है राज्य का पिता होता है, और राष्ट्रपति जो होता है राष्ट्र का पिता होता है। आप राज्यपाल को ज्ञापन दीजिए कि इसको 1 महीना सत्र चलाया जाए, उसमें हमारी बात सुनी जाए। बाकी विपक्ष के विधायकों का क्या है, सदन में तो बैठना नहीं है, कहीं उस मंदिर पे बैठना, कहीं उस गेट पे बैठना है, कहीं इस गेट पे बैठना है, एक विरोध जताना है, जनता को दिखाना है कि तुम्हारी हम लड़ाई लड़ रहे हैं। अगर इस तरीके के जो ये कायदे से सत्र चलाएं तो अपनी बात भी कहने का मौका मिलेगा। ये विपक्ष के लोग चाहते हैं कि अगर कोई मुद्दा हम सही उठाएंगे तो हमारे पर आरोप लगेगा, तो इससे आप सवाल लगा लीजिए। और जो है समाजवादी पार्टी मुद्दा बेहीन हो चुकी है, और इससे मुसलमान भी जा चुका है। मुसलमान सब असरुद्दीन ओवैसी के साथ जा रहा, और अनुसूचित जाति जितने बहन जी के साथ, और चंद्रशेखर रावण के पास जा रहा है। इनके पास बच्चा का यादव जितना सब जा रहा है भाजपा में। मोहन यादव मुख्यमंत्री, भूपेंद्र यादव भारत सरकार में वन मंत्री, तो अब इनके पास हमको बता दें। और जिस देश में जितना जातिवाद रहेगा उतना लोकतंत्र मजबूत रहेगा। जब जातिवाद मजबूत रहेगा तो लोकतंत्र मजबूत रहेगा, जब लोकतंत्र मजबूत रहेगी तो इंसानियत भी मजबूत रहेगी। तो जिस प्रकार आपने देखा कि जो जनता का कहना है कि समाजवादी पार्टी के हाथ से लगभग सारे वोटर जा रहे हैं, जैसे कि जो यादव वो भी कुछ छटक कर अब भारतीय जनता पार्टी में मिल रहे हैं। कैमरा पर्सन साहिल के साथ मैं प्रियंका यादव, फर्क इंडिया।